पाकिस्तान के रोड्स पर चलने वाले ये कलरफुल ट्रक्स सिर्फ ट्रक्स नहीं बल्कि एक चलती फिरती आर्ट गैलरी है। इस आर्ट को दुनिया ट्रक आर्ट के नाम से जानती है। 1920s और 30s में ब्रिटिश कंपनीज पाकिस्तान और इंडिया में बेडफोर्ड ट्रक्स लाई तो ड्राइवर्स ने अपने ट्रक्स को अलग किस्म का दिखाने के लिए उन पर पेंटिंग्स बनाना शुरू कर दी। स्टार्टिंग में ये सिर्फ सिंपल डिजाइन बनाते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये एक आर्ट कल्चर बन गया। फिर ट्रक्स पर पोइट्री और फेमस पर्सनैलिटीज की पेंटिंग्स बनाना शुरू कर दी। हर ट्रक्स के पीछे लिखी लाइन्स की भी एक अलग स्टोरी होती थी। देख मगर प्यार से, माँ की दुआ, जन्नत की हवा। ड्राइवर्स अपने ट्रक को अपनी पहचान समझते थे और आज पाकिस्तान की ट्रक आर्ट पूरी दुनिया में फेमस है और दुनिया भर के एग्जीबिशन में भी शोकेस होती है।